नाउ चिल्ड्रन, जो हमने एसिड और बेस की रिएक्शन करवाई थी किसके साथ, मेटल के साथ, तो हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही थी। हमारे पास प्रूफ क्या है कि ये गैस जो है वो हाइड्रोजन ही है, ठीक है। तो इसके लिए हमें एक एक्सपेरिमेंट गिवन है आपकी बुक में। तो एक्सपेरिमेंट बहुत थोड़ा कॉम्प्लेक्स गिवन है, थोड़ा मैं सिंपल फॉर्म में बताऊंगी आपको, ठीक है, आप वो भी कर सकते हो। इस टाइप का टेस्ट ट्यूब लिया है, ठीक है, उसको स्टैंड में फिक्स किया और उसमें जिंक के ग्रेन्यूल्स डाले, ठीक है, और सल्फ्यूरिक एसिड डाला यानी H2SO4 डाला यहाँ पे, ओके। तो जैसे ही यहाँ पर आपने जैसे ही ग्रेन्यूल्स लिया, टेस्ट ट्यूब लिए, ग्रेन्यूल्स ऐड किया और उसमें HCl एसिड, डाइल्यूट HCl एसिड डाला, तो गैस रिलीज होगी। उस गैस को इस डिलीवरी ट्यूब में, क्योंकि गैसेस है तो सेल्फ अपने आप मूव करेगी डिलीवरी ट्यूब में, और फिर हम इसे कहाँ पे ले रहे हैं, एक सॉल्यूशन में ले रहे हैं, सॉफ्ट सॉल्यूशन में, जिससे बबल फॉर्मेशन होगा और उस बबल्स में क्या होंगी, हाइड्रोजन गैस, ठीक है। तो जैसे ये ऊपर की ओर मूव करेंगे तो हम ये क्या करेंगे, एक बर्निंग कैंडल लेके आएंगे उसके पास में। तो जो हाइड्रोजन गैस होगी ये बर्न होती है विद पॉप साउंड, यानी जैसे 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 बर्न होगी तो वो एक साउंड प्रोड्यूस हो रहा है जिसे हम क्या बोल रहे हैं, पॉप, और इसे हम क्या बोल रहे हैं, पॉप साउंड। इजी वे में भी समझ सकते हो कि जैसे हमने एक टेस्ट ट्यूब लिया है, उसके अंदर हमने जिंक ग्रैन्यूल्स डाला और HCl डाला, एसिड है तो रिएक्शंस होगी तो एक गैस प्रोड्यूस होगी। सॉल्ट होगा वो तो टेस्ट ट्यूब में ही रह जाएगा, ठीक है। लेकिन जो गैस होगी वो फ्यूम्स के फॉर्म में बाहर निकल के, और जैसे ही हम एक बर्निंग कैंडल्स जो है ना वो ब्रिंग करेंगे टूवर्ड द टेस्ट ट्यूब माउथ, ठीक है। तो जो गैस रिलीज हो रही है बाहर हाइड्रोजन, वो गैस बर्न होगी विथ पॉप साउंड, ठीक है। इसे हम क्या बोल रहे हैं, पॉप साउंड टेस्ट ऑफ हाइड्रोजन गैस, ओके। टेस्टिंग ऑफ Testing of releasing hydrogen gas can be tested by the bringing burning candle near to the mouth of test tube. एक bringing करना है burning candle को toward the mouth of test tube, ठीक है। The gas bubble pop sound will be produced. तो gas bubbles होगी वो burst होंगे तो उसमें से एक pop sound निकलेगी, और ये proof है कि जो gas produce हो रही है वो कौन सी होगी, हाइड्रोजन, ओके।